बर्ड्स ने अंडे तो दे दिए, मगर इसके बावजूद उसके अंडों में से बच्चे नहीं निकल रहे। अगर अंडे बहुत भी ज्यादा हो मगर उसमें से बच्चे ना निकले और वो अनफर्टाइल हो तो उसका कोई भी फायदा नहीं है। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको 10 ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिसकी वजह से आपके बर्ड्स के अंडे अनफर्टाइल आ सकते हैं। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर मेंशन करें। बहुत सारे दोस्तों के ये कमेंट्स आ रहे हैं कि उनके बर्ड्स अंडे तो देते हैं मगर वो तमाम के तमाम अंडे अनफर्टाइल आते हैं। जैसा कि ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट हो चुका है और मेरी तमाम की तमाम वीडियोस ब्रीडिंग सीजन के बारे में ही है, तो आज की वीडियो भी उसका एक टॉपिक है। अगर आपने ब्रीडिंग सीजन के बारे में पिछली वीडियोस नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करके वहां से वो वीडियोस देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि बर्ड्स के अंडे अनफर्टाइल क्यों आते हैं। जब कभी भी मेल और फीमेल आपस में क्रॉस करते हैं तो तभी जाके वो अंडे ले करते हैं, मगर बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि कुछ फीमेल्स बगैर मेल के ही ब्रीड कर देती हैं, यानी कि वो अंडे ले कर देती हैं। मगर हमेशा याद रखें कि बर्ड्स के अंडे में से बच्चा निकलने के लिए उसके अंदर मेल के स्पर्म होना भी बेहद जरूरी है। अगर सिर्फ और सिर्फ फीमेल का अंडा हो तो उसमें से कभी भी बच्चा नहीं निकल सकता। आपको पता होगा कि घरों में कुछ मुर्गियां ऐसी होती हैं जिनके साथ मेल नहीं होते। वो मुर्गियां अगर आप अपने घर में रखते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको अंडे दे सकती हैं, मगर उन अंडों में से कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि बच्चे निकल आए। इसी तरह सेम कंडीशन बर्ड्स की भी होती है। जब मेल फीमेल को क्रॉस करने लगता है और वो उसे क्रॉस नहीं कर पाता, या फिर फीमेल बगैर मेल के क्रॉस किए हुए ही अंडे देती है, तो तमाम के तमाम अंडे अनफर्टाइल होंगे। जो अनफर्टिलिटी का दूसरा रीजन है वो ये है कि जब कभी भी हम अपने बर्ड्स के केज के अंदर जो स्टिक लगाते हैं, अगर वो मजबूती से ना लगी हो और वो क्रॉसिंग के दौरान हिल रही हो तो उसकी वजह से भी बर्ड्स डिस्टर्ब होते हैं। जब मेल फीमेल को क्रॉस करने लगता है और वो स्टिक हिल रही होती है तो उसकी वजह से मेल प्रॉपरली फीमेल को क्रॉस नहीं कर पाता, और जिसकी वजह से मेल के स्पर्म फीमेल के इंटरनल सिस्टम तक नहीं पहुंच पाते, और उस वजह से जितने भी अंडे आते हैं वो तमाम के तमाम अनफर्टाइल होते हैं। इसलिए आप कोशिश किया करें कि बर्ड्स के केज में जो भी स्टिक लगाएं उसे दोनों तरफ से अच्छी तरीके से टाइट करके लगा लिया करें, ताकि जब भी बर्ड्स उसके ऊपर क्रॉस करने लगे वो ना हिले। या बाज़-औक़ात आपने देखा होगा कि कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो कि अपने बर्ड्स की कॉलोनीज के अंदर मुख्तलिफ किस्म के झूले लगा देते हैं जिसके ऊपर बर्ड्स क्रॉस करते हैं। मैं मानता हूं कि झूलों की वजह से बर्ड्स बहुत ही खुश होते हैं और उसके ऊपर एंजॉय करते रहते हैं, मगर जब ये क्रॉस करने लगते हैं तो झूला हिलने की वजह से भी बहुत सारे बर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि अपने आप को बैलेंस नहीं कर पाते और वो गिर जाते हैं, जिसकी वजह से भी अंडे अनफर्टाइल आते हैं। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि झूलों को कॉलोनीज के अंदर स्पेशली ब्रीडिंग सीजन के दौरान ना लगाया करें। जो अनफर्टिलिटी का तीसरा रीजन है वो ये है कि मेल के पंजे बहुत बड़े होना। जब कभी भी मेल फीमेल को क्रॉस करने लगता है और उसके पंजे अगर बहुत ज्यादा बड़े होते हैं तो फीमेल उसकी वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होती है। फीमेल उसे क्रॉस नहीं करने देती। मेल क्रॉस करने के लिए रेडी होता है मगर फीमेल उसके नीचे से भागने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से भी ऐसा ही होता है कि फीमेल को प्रॉपरली क्रॉस नहीं होता, जिसकी वजह से फीमेल जितने भी अंडे ले करती है वो तमाम के तमाम अनफर्टाइल होते हैं। इसलिए आप अपने बर्ड्स के नाखूनों को जरूर चेक किया करें। जब बर्ड्स के नाखून बड़े होते हैं तो वो भी एक किस्म की बीमारी है। बर्ड्स के अंदर जब कैल्शियम की कमी आती है तो तभी उसके नाखून जरूरत से ज्यादा बड़े हो जाते हैं और उसकी चोंच भी बढ़ना शुरू हो जाती है। इस तरह के बर्ड्स को आप कैल्शियम की ज्यादा से ज्यादा मिकदार प्रोवाइड करें, और दूसरा ये करें कि अपने बर्ड्स के जो नाखून है उसे आप काटें। काटने का तरीका मैं आपको बहुत ही जल्दी किसी वीडियो में बताऊंगा। एक्चुअली मैं कोशिश कर रहा हूं कि अगर मुझे कोई ऐसा बर्ड मिले जिसके नाखून ज्यादा बड़े हों, या फिर अगर मैं किसी मार्केट में भी देखूं तो मैं उसकी वीडियो आपके साथ जरूर बना के शेयर करूंगा। जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि फीमेल का कमजोर होना। बाज़-औक़ात आपने देखा होगा कि कुछ फीमेल्स ऐसी होती हैं जो कि बज़ाहिर आपको अच्छी दिखाई दे रही होती हैं, मगर उनकी टांगें इतनी कमजोर होती है कि जब मेल उन्हें क्रॉस करने लगता है तो वो स्टिक के ऊपर नहीं बैठ पाती और वो गिर जाती हैं। इस तरह की फीमेल भी अक्सर अनफर्टाइल अंडे ही देती है। आप हमेशा हेल्दी बर्ड्स का इंतखाब किया करें। जब तक आपका बर्ड्स हेल्दी नहीं होगा उनके अंदर बहुत सारे मसाइल पेश आएंगे। जो पांचवा रीजन है वो यह है कि फीमेल का पंजा या नाखून ना होना। जब फीमेल का पंजा नहीं होता या उसके नाखून नहीं होते तो उसे बहुत ही मुश्किल पेश आती है। जिस वक्त वो क्रॉस करने लगते हैं तो वो अपने बैलेंस को बरकरार नहीं कर पाती और वो स्टिक से गिर जाती है। मगर ये भी जरूरी नहीं, क्योंकि कुछ बर्ड्स ऐसे भी होते हैं जिनका पंजा नहीं होता मगर उसके बावजूद भी वो फर्टाइल अंडे दे देते हैं, मगर ऐसा बहुत ही कम होता है। इसलिए आप कोशिश किया करें कि जो बर्ड्स भी आप पेयरिंग के लिए लगा रहे हो तो उसके नाखून वगैरह और उसके पंजे वगैरह मुकम्मल तौर पर चेक कर लिया करें। कौन से बर्ड्स आपने खरीदने हैं और किस तरह खरीदने हैं इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। आप डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करके वहां से वो वीडियो देख सकते हैं। जो छठा रीजन है वो यह है कि बर्ड्स की उम्र का कम होना। जब कभी भी आप कम उम्र के बर्ड्स को पेयर लगाते हैं तो वो बर्ड्स अनफर्टाइल अंडे देते हैं, या ऐसा होता है कि बर्ड्स की जो पहली ब्रीड होती है उसमें भी अक्सर अनफर्टाइल अंडे ही आ जाते हैं। आप हमेशा याद रखें कि हर एक बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग के लिए एक बेहतरीन उम्र होती है। जब तक वो उस बेहतरीन उम्र में नहीं पहुंचते
आप उनसे ब्रीड ना लिया करें। मिसाल के तौर पे अगर आप बजीज की बात करते हैं तो बजीज की जो उम्र है वो कम से कम 8 महीने होनी चाहिए। बजीज 4 महीने से 5 महीने में भी ब्रीड स्टार्ट कर देते हैं, मगर ये एक गलत तरीकेकार है। इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे एक बच्चा जो कि 13 से 14 साल का हो और उसकी आप शादी करा दें। जब तक आपके बर्ड्स मुकम्मल तौर पे मैच्योर नहीं होते तब तक आप उनसे ब्रीड ना लिया करें। इसी तरह जो लव बर्ड्स होते हैं वो 8 महीने में भी ब्रीड स्टार्ट कर देते हैं, मगर जो उनकी बेहतरीन उम्र होती है वो कम से कम 12 महीने होनी चाहिए। कौन से बर्ड्स किस एज में जाके अच्छी ब्रीड करते हैं इसकी वीडियो भी ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। जो 7वां रीजन है वो यह है कि फीमेल को चर्बी हो जाना। जब कभी भी फीमेल को चर्बी होती है उस फीमेल को भी एग ले करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम पेश आती है। जब भी मेल उसे क्रॉस करता है, मेल प्रॉपर्ली क्रॉस भी कर जाता है, मगर फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक मेल के स्पर्म नहीं पहुंच पाते, जिसकी वजह से वो फीमेल एग तो ले कर देती है मगर उसके एग अनफर्टाइल आते हैं। बाज़ों ऐसा होता है कि फीमेल को चर्बी इतनी ज्यादा हो जाती है कि फीमेल एग ले नहीं करती, और बाज़ों का चर्बी की वजह से यह भी होता है कि फीमेल का जो एग होता है वो अंदर ही फंस जाता है और उसे एग बाइंडिंग हो जाती है। आप हमेशा उन बर्ड्स को पेयर लगाया करें जो कि बहुत ही ज्यादा हेल्दी हो। जिन बर्ड्स को चर्बी हो उसको कभी भी आप पेयर ना लगाया करें। चर्बी का इलाज मुकम्मल तौर पे कर दिया करें, उसके बाद आप उसका पेयर लगा सकते हैं। जो 8वां रीजन है वो यह है कि मेल को सही तरीके से क्रॉस ना करना आता हो। बाज मेल ऐसे होते हैं कि वो क्रॉस करने की कोशिश करते हैं मगर वो प्रॉपरली क्रॉस नहीं कर पाते। इस कंडीशन में भी ऐसा होता है कि फीमेल तो हीट पे आ जाती है, वो एग भी ले कर देती है, मगर फीमेल के वो अंडे सारे के सारे अनफर्टाइल होते हैं। इसलिए अगर आपके पास ऐसा कोई बर्ड्स है तो उसे कुछ टाइम दे। अगर उसके बावजूद भी वो ऐसी प्रॉब्लम कर रहा है तो आप उसे सेल भी कर सकते हैं, मगर याद रखें कि जब कभी भी आप ऐसे मेल को सेल करने लगे तो आप जरूर बता दिया करें कि इस मेल में ये प्रॉब्लम है, क्योंकि ये मसला ऐसा है जो कि बज़ाहिर आपको दिखाई नहीं देता। और अगर आप किसी को बगैर बताए अपने बर्ड्स को इस तरह सेल कर देते हैं जिसमें यह प्रॉब्लम हो, तो हमेशा याद रखें कि जब नुकसान आप किसी और को देते हैं तो आपको भी जरूर नुकसान होता है। या बाज़ोकात ऐसा भी होता है कि कुछ मेल ऐसे होते हैं जो फीमेल के ऊपर क्रॉस नहीं करते, वो स्टिक के साथ क्रॉस करना शुरू कर देते हैं। इस तरह के मेल्स को भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। इनकी इस आदत को किसी तरीके से भी खत्म नहीं किया जा सकता। बहुत दोस्त बहुत सारी चीजों को ट्राई करते हैं मगर बहुत ही कम होता है कि इस तरह के बर्ड्स की आदत को खत्म किया जा सके। इस तरह के बर्ड्स जो कि अनफर्टाइल अंडे देते हैं, आप इनको फोस्टर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। फोस्टर क्या चीज है इसके बारे में भी तफसीलन वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। जो 9वां पॉइंट है वो ये है कि मेल के स्पर्म का कमजोर होना। जब तक मेल के स्पर्म हेल्दी नहीं होते तब तक वो फीमेल के अंडे के अंदर बच्चे को प्रोड्यूस नहीं कर पाते। इसलिए आप हमेशा कोशिश किया करें कि अपने बर्ड्स को अच्छी डाइट दिया करें, उनकी एज कंप्लीट होने दिया करें और हेल्दी बर्ड्स का पेयर लगा के उनसे ब्रीड लिया करें। जो 10वां और आखिरी रीजन है वो यह है कि फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम का खराब होना। बाज़ोकात ऐसा होता है कि ये तमाम चीजें बिल्कुल ठीक होती हैं, मेल अच्छे तरीके से क्रॉस भी कर लेता है, मेल के स्पर्म भी ठीक होते हैं, मगर मेल के स्पर्म फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक नहीं पहुंच पाते, या फिर अगर वो पहुंच भी जाते हैं वो अंडे के अंदर तक नहीं पहुंच पाते, या फिर फीमेल के जो अंडे होते हैं उनके अंदर वो सलाहियत नहीं होती कि वो बच्चे को बना सकें। इस तरह की फीमेल्स का कोई इलाज नहीं है। जो बाकी की चीजें मैंने आपको बताई आप इसका इलाज कर सकते हैं। ख्वाह अगर मेल के स्पर्म कमजोर भी हो तो आप उनको मुख्तलिफ किस्म की चीजें दे सकते हैं जिसकी वजह से बर्ड्स हेल्दी हो जाते हैं और वो ब्रीड भी करते हैं। मगर जो फीमेल की प्रॉब्लम है, अगर आपके फीमेल्स में ये प्रॉब्लम आ जाती है तो वो फीमेल की प्रॉब्लम को सही आप नहीं कर पाएंगे। ये किसी भी मेडिसिन से सही नहीं हो सकती। इस तरह की फीमेल को आप सिर्फ और सिर्फ फोस्टर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इन तमाम चीजों के ऊपर आप गौर करते हैं और उसके बावजूद भी आपके बर्ड्स अनफर्टाइल अंडे देते हैं तो आप मेरे चैनल का विजिट करके वहां पे अनफर्टिलिटी का इशू चेक कर सकते हैं। अनफर्टिलिटी के बारे में मेरे चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं। आप वहां पे विजिट करें, वीडियोस को देखें और जिस चीज की आपको समझ ना आए तो कमेंट्स बॉक्स में मुझसे जरूर पूछें। मैं कोशिश करूंगा कि आपको उस चीज का रिप्लाई जरूर दे दूं। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे ज्यादा से ज्यादा फायदा हो। बाकी जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूं। अपने बर्ड्स का बेहद ख्याल रखें और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।